हेलो दोस्तों, आज जो हमारे पास एक निसान मेरानो है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसा गाड़ी का मिक्स एयर फिट करेंगे। स्कैन टूल के ज़रिए कैसे हम लोग मिक्स फायर मालूम कर सकते हैं कि कौन से सिलेंडर में मिक्स फायर है। ये तकरीबन 6 सिलेंडर गाड़ी है, V6 इंजन है और इंजन में बहुत ही ज़बरदस्त मिक्स फायर हो रही है, ज़बरदस्त जर्किंग है। तो अभी हम स्कैन टूल के ज़रिए चेक करेंगे कि कौन सा प्लग है, कौन सा नंबर सिलेंडर है जो काम नहीं कर रहा है। इसके प्लग के लिए और कॉइल के लिए, बैंकवान का जो प्लग और कॉइल है उसके लिए पूरा ये खोलना चाहिए, इसको इनटेक खोलना चाहिए। इसलिए स्कैन टूल के ज़रिए ऐसी गाड़ियों को टेस्ट किया जाता है। निसान फ्रीडा हो गया, अगर एक इग्निशन कॉइल खराब है तो अंदाज़ा नहीं होता, क्योंकि इनटेक इसके लिए खोलना चाहिए। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे इसको टेस्ट कर सकते हैं। तो हम लोग जाते एक्टिवेशन टेस्ट में, फिर पावर बैलेंस में, उसके बाद अभी चेक करते हैं पावर बैलेंस में। अभी ये 6 सिलेंडर इंजन है, V6 है। अभी हम लोग एक को ऑफ करते हैं। एक नंबर को हमने ऑफ कर दिया, देखो फर्क आ गया, बहुत फर्क आ गया। एक नंबर काम कर रहे हैं, 2 नंबर भी काम कर रहा है। तीन नंबर में कोई चेंजिंग अब नहीं हो रहा है। नंबर 3 जो नंबर 3 सिलेंडर है ये बिल्कुल काम नहीं कर रहा है। और नंबर 4 भी कोई चेंजिंग नहीं आ रहा है। नंबर 4 भी काम नहीं कर रहा है, कोई चेंजिंग नहीं है। 5 नंबर भी काम कर रहा है। अभी 6 को चेक करेंगे। सिक्स भी काम कर रहा है, 6 नंबर सिलेंडर भी काम कर रहा है। तो हमारे पास जो प्रॉब्लम है वो 3 और 4 में। 3 और 4 जो है वो सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। अभी हम बताएंगे कि 3 कौन सा है और 4 कौन सा है। तो इसका जो 3 आता है वो इनटेक के नीचे आता है, 3 नंबर। और जो 4 नंबर है वो बाहर आता है। निसान अल्टीमा V6 इंजन भी सोने मोरानो इसका जो 1 नंबर है वो पिछली साइड में आता है। ये 3 नंबर, ये 4 नंबर का है जो सेंटर में है। ये 4 नंबर जो है, 3 नंबर जो है इसको आपको दिखाता है। तो 1, 2, 4 और 6 ये सामने है। 1, 3 और 5 ये सकते हैं। जो कॉइल है वो काम कर रहा है, कॉइल काम कर रहा है, कॉइल कर रहा है। अभी ठीक कर रहा है, इसको क्या मसला है।
کوائل تو بالکل ٹھیک ہے، اگنیشن کوائل. اس کے اسپارک پلاگ کھولیں گے، اگر وہ بھی صحیح ہے اسپارک پلاگ تو اس کے انجیکٹر میں مسئلہ ہو سکتا ہے یا انجن میں مسئلہ ہو سکتا ہے. تو ابھی سیکنڈ چیز جو چیک کریں گے تو چیک کریں گے اسپارک پلاگ. کرو تو یہ پلاگ بالکل ختم ہے، شارٹ ہوئے. اس کا پلاگ کا مسئلہ ہے، یہ دیکھنے کا شکریہ.